आप मानोगे नहीं, लेकिन एक ऐसा प्लांट जो कि पिछले कुछ सालों में काफी फेमस हो गया है। और सबसे अच्छी बात है कि इसको आप घर के अंदर रख सकते हो, और उससे भी अच्छी बात है बेडरूम में भी, जहाँ ब्राइट लाइट आता है वहां भी रख सकते हो। और ये प्लांट है स्नेक प्लांट, सेंसेवेरिया, मदर इन लॉज टंग, बहुत सारे नाम है इसके। तो स्नेक प्लांट की बहुत सारी वैरायटीज आती है, लंबे पत्ते वाला, छोटे पत्ते वाला। पत्ते का जो पैटर्न है वो चेंज रहेगा, उसका जो डिजाइन है वो चेंज रहेगा अलग अलग वैरायटीज में। और इसको लगाने का जो एक मेन कारण है वो है कि ये एक ऑक्सीजन गिविंग प्लांट है, बहुत ज्यादा ऑक्सीजन देता है। साथ में ये एक हार्डी प्लांट है जो कि आसानी से मरता नहीं है। लेकिन लोग बोलते हैं कि उनका प्लांट तो मर जाता है, तो इसका सबसे बड़ा कारण है सॉइल मिक्स। स्नेक प्लांट एक सकुलेंट कैटेगरी का प्लांट